संगवारी हो, देख सकते हो आप लोग कितना नज़दीक में चल रहा है। और देख सकते हो आप लोग हाव हाव खींच रहे थे। देख सकते हो दोस्तों, वहाँ से वापस लौट रहा है ये। देख सकते हो एक जगह ही चल रहा है दोस्तों। ऊपर जा रहा है थोड़ा थोड़ा, एकदम आराम से चला रहा है। और देख सकते हो ये तो गिरने वाला है। पता नहीं ये कौन है। वो तो गिरने टाइप से हो रहा है। वापस लौटा तो वहां से वापस लौट रहा है। चलाने नहीं आ रहा है वैसे लग रहा है मुझे। वो तो पूरा गिरने के कगार में है।